आज हम प्रोटीन से भरपूर चना चाट बनाएंगे। चाट बनाने के लिए हमें चने और आलू को बॉईल कर लेना है। अब हम इसमें उबले हुए आलू को छोटे छोटे पीसेस में काट कर डाल देंगे और इसमें डालेंगे प्याज, कटा हुआ टमाटर, मिर्ची और नमक डालेंगे। मसाले में हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरा, धनिया और मिर्ची का पाउडर। अब हम इसमें इमली भी डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये चाट बहुत जल्दी बन जाती है, खाने में भी टेस्टी है, झटपट बन जाती है।